उन्हें डर है बंजर धरती का सीना चीर कर अन्न उगा देने वाले सांवले खुरदुरे हाथ उतनी ही दक्षता से जुट जाएंगे वर्जित क्षेत्र में भी, जहां अभी तक लगा था उनके लिए नो एंट्री का बोर्ड। वे जानते हैं ये एक जंग है जहां उनकी हार तय है। एक झूठ के रेतीले डूह की ओट में खड़े रहकर आखिर कब तक बचा जा सकता है बाली के तीक्ष्ण बाणों से। आसमान से बरसते अंगारों में उनका झुलसना तय है। फिर भी अपने पुराने तीरों को वे तेज करने लगे हैं। चौराहे से वे गुजरते निशंक, जानते हैं सड़कों पर कदमताल करती खाकी वर्दी उनकी ही सुरक्षा के लिए तैनात है। आंखों पर काली पट्टी बांधे न्याय देवी जरूरत पड़ने पर दोहराएगी 10वें मंडल का पुरुष सूक्त। फिर भी उन्हें डर है भविष्य के गर्भ से चीख चीख कर बाहर आती हजारों साल की विभत्सता जिसे रचा था उनके पुरखों ने, भविष्य निधि की तरह। कहीं उन्हें ही न ले डूबे किसी अंधेरी खाई में, जहां से बाहर आने के तमाम रास्ते स्वयं ही बंद कराए थे सुग्रीव की तरह। वे खड़े हो गए हैं रास्ता रोक, चीख रहे हैं उनकी आवाज में उनके खिलाफ, जो खेतों की मिट्टी की खुशबू से सने हाथों से खोल रहे हैं दरवाजा जिसे घेर कर खड़े हैं वे। उनके सफेद कोट पर खून के धब्बे कैमरों की तेज रोशनी में भी साफ दिखाई दे रहे हैं। भीतर मरीजों की कराहटें घुट कर रह गई हैं। दरवाजे के बाहर सड़क पर उठते शोर में उच्चता और योग्यता की तमाम परतें उघड़ने लगी हैं। खेत उदास हैं, चिड़िया उदास है, जंगल के खालीपन पर बच्चे उदास हैं। भव्य अट्टालिकाओं के खिड़की दरवाजों में कील की तरह ठुकी चिड़िया की उदासी पर। खेत उदास हैं, भरपूर फसल के बाद भी सिर पर तसला रखे हरिया चढ़ उतर रहा है एक एक सीढ़ी ऊंची उठती दीवार पर। लड़की उदास है, कब तक छिपाकर रखेगी जन्मतिथि। किराए के हाथ लिख रहे हैं दीवारों पर, उदास होना भारतीयता के खिलाफ है। ठंडे कमरों में बैठकर पसीने पर लिखना कविता ठीक वैसा ही है जैसे राजधानी में उगाना फसल कोरे कागजों पर। फसल हो या कविता, पसीने की पहचान है दोनों ही। बिना पसीने की फसल या कविता बेमानी है। आदमी के विरुद्ध आदमी का षड्यंत्र, अंधेरे गहरे समंदर सरीखा, जिसकी तलहटी में असंख्य हाथ नाखूनों को तेज कर रहे हैं, पोंछ रहे हैं उंगलियों पर लगे ताजा रक्त के धब्बे, धब्बे जिनका स्वर नहीं पहुंचता वातानुकूलित कमरों तक, और ना ही पहुंच पाती है कविता ही जो सुना सके पसीने का महाकाव्य जिसे हरिया लिखता है चिलचिलाती दोपहर में धरती के सीने पर फसल की शक्ल में। मैंने दुख झेले, सहे कष्ट पीढ़ी दर पीढ़ी इतने, फिर भी देख नहीं पाए तो मेरे उत्पीड़न को, इसलिए युग समूचा लगता है पाखंडी मुझको। इतिहास यहां नकली है, मर्यादाएं सब झूठी, हथियारों की रक्त रंजित उंगलियों पर जैसे चमक रही सोने की नग जड़ी अंगूठियां। कितने सवाल खड़े हैं, कितनों के दोगे तुम उत्तर। मैं शोषित पीड़ित हूं, अंत नहीं मेरी पीड़ा का। जब तक तुम बैठे हो काले नाग बने फन फैलाए मेरी संपत्ति पर। मैं खटता खेतों में फिर भी भूखा हूं, निर्माता मैं महलों का फिर भी निष्कासित हूं, प्रताड़ित हूं। इठलाते हो बलशाली बनकर तुम मेरी शक्ति पर, फिर भी मैं दीनहीन जर्जर हूं, इसलिए युग समूचा लगता है पाखंडी मुझको।